सब्सक्राइब कीजिए KR टेक्निकल चैनल को, बेल आइकन को ऑन कीजिए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं KR टेक्निकल यूट्यूब चैनल में आपका सभी का स्वागत है। मैं आपको आज एक एंड्रॉयड फ़ोन में अलग अलग रिंगटोन कैसे बजे उसके बारे में बताना जा रहा हूँ। तो सबसे पहले चलते हैं अपन प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में चलने के बाद में इसमें सर्च कर रैंडम रिंगटोन मैनेजर। तो ये सबसे पहले ऊपर लोगो दिख रहा है आपको, ये इसका एसएस है, ये 3.8 MB का। इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप, ये इंस्टॉल हो गया और बैक करते हैं वापस। अगर बिकी तेरी दोस्ती तो पहले खरीद। तो दोस्तों चलते हैं इसमें, इसको ओपन करते हैं। तो वेलकम टू न्यू, इसके बारे में जो भी हो नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर फिनिश। तो सबसे पहले आ जाता है इधर रिंगटोन पे जो भी आपको चाहिए उस पर चिन्ह लगाते जाइए। और वो मैं यस पे क्लिक कर दें। और दूसरी मैसेज सेटिंग, तो इसमें भी आपको कौन सी चाहिए उस पर क्लिक कर दें। और फिर कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अनुसार कोई सी भी रिंगटोन। तो इस प्रकार आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करें और अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।